अस्सलामुअलैकुम। अंसारी इलेक्ट्रॉनिक्स में एक नई वीडियो के साथ आपको फिर से वेलकम करते हैं। तो जनाब, सबसे पहले कस्टमर का रिव्यू देखें। ये अंसारी इलेक्ट्रॉनिक्स की मैंने ऐड देखी थी यूट्यूब से, काफ़ी अच्छी की सर्विस है, एक्सपीरियंस अच्छा था काफ़ी, मैं रिकमेंड करूँगा। तो जनाब, आज हमें एक बहुत ही प्यारे कस्टमर की कॉल आई जिसमें कस्टमर का ये कहना था कि टीवी का डिस्प्ले नहीं आ रहा जबकि आवाज़ आ रही है। अब हमारे टेक्नीशियन ने घर जाकर जब टीवी को चेक किया तो उसकी बैकलाइट्स की प्रॉब्लम थी, बाकी टीवी उनका मुकम्मल तरीके से ठीक चल रहा था। तो इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे किस तरीके से हमने ये 47 इंच का एलजी का टीवी की हमने बैकलाइट्स तब्दील की। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके एक लाइक और सब्सक्राइब से हमारी बहुत हौसला अफजाई होती है। मिलते हैं अगली वीडियोज़ में। अल्लाह हाफिज़।